अरे आरजे पे अपने पास गूगल का स्पीकर है ना? गूगल का स्पीकर है ना भाई, देखो ना ये है ना। ये वाला नहीं भाई, ये वाला है। अच्छा ये पानी वाला क्या? हाँ, पानी वाला। जो नया वाला है, देखो ना ये है ना। यार ये क्या प्राइस है इसका? भाई अपने को 1500 रुपए का है। 1500। इसको एक बार चेक करा सकते हैं? चेक करा दो। चेक करा दो। ओके। बिल्कुल हो गया भाई, आपको सोशल मीडिया पे। इसमें क्या क्या फीचर है भाई? ये इसमें लाइट है, स्पीकर है और पानी निकलता है और यहाँ से फॉग निकलता है। भाई गाना तो हो गया, अब इसका पानी का और फॉग का? पानी यहाँ पे डाल देगा भाई थोड़ा सा, देखो यहाँ पे। अच्छा भाई यही तो हो गई। हाँ यही अपना पानी है। हाँ कर दो भाई, इसको पैक कर दो। पैक कर दूं भाई इसको? कर दो पैक। ओके। लो बॉस, आपका स्पीकर देखो कैसा लग रहा है। कैसा है सर स्पीकर? मस्त है ना? ओके।